अब ये देखें कि ये जो दवाइयाँ इतनी सेफ़ नहीं है बच्चों में। अगर आपका बच्चा जो है उसकी नींद डिस्टर्ब है तो सबसे जो बेहतर सलूशन है कि आप अपने मॉलिज से रब्ता करें ताकि उन चीज़ों पे बात हो या वो चीज़ें एक्सप्लोर हम करें कि जिसकी वजह से बच्चे को नींद नहीं आ रही, और फिर उसकी ट्रीटमेंट होनी चाहिए कि बच्चे को नींद क्यों नहीं आ रही, किस वजह से नहीं आ रही। ठीक है, तो ये जो है ना ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है कि बच्चों को आप ऐसी कोई मेडिसिन दें जो कफ सिरप्स हैं वो सुलाने के लिए। अगर कोई ज़रूरत है तो फिर सेफ़र मेडिसिन अवेलेबल है वो जो बच्चों को हम दे सकते हैं।